गीता, गंगा और गौ का महत्व समझ में आ जाए, फायदा लेने की अक्ल आ जाए, तो सारे दुख ऐसे जाएं जैसे सूर्योदय होते ही निशाचर भाग जाते हैं। अकबर गंगाजल मंगवाकर पीता था, औरंगजेब भी गंगाजल लदवा लदवा कर जहां तहां जाता था। गंगा में पाप नाशनी शक्ति के साथ साथ रोग नाशनी शक्ति भी छुपी है। विज्ञान में इतनी ताकत नहीं है कि रोग मिटा सकें वैज्ञानिक दवाएं, जितना गंगा जल में रोग मिटाने की योग्यताएं हैं। हैजा हो गया हो, कृमि हो गई हो, अपाचन हो, बुढ़ापा हो, गंगा जल पर रहो, देखो फिर कैसा चमत्कारिक फायदा होता है। नर्मदा जी का जल जवान बनाए रखने में मदद करता है, जबकि गंगा जी का जल बुढ़े को भी स्वस्थ रखने की ताकत रखता है। पूर्व काल में राजा जनु ने वैशाख शुक्ल सप्तमी को गंगा जी को क्रोध में आकर पी लिया था और फिर अपने दाहिने कान के छिद्र से उन्हें बाहर निकाला था। अतः जनु की कन्या होने के कारण गंगा को जाह्नवी भी कहते हैं। तब से यह तिथि गंगा सप्तमी के नाम से विख्यात हुई और इस तिथि को जो भी विधि पूर्वक गंगा में देवताओं और पितरों का तर्पण करता है उसे गंगा देवी कृपा दृष्टि से देखती हैं तथा वह स्नान के बाद सब पापों से मुक्त हो जाता है। पद्म पुराण में गंगा जी का मूल मंत्र भगवान श्री हरि ने बतलाया है, उसका एक बार ही जप करके मनुष्य पवित्र हो जाता है तथा श्री विष्णु के श्री विग्रह में प्रतिष्ठित होता है। मंत्र ओम नमो गंगायै विश्वरूपिण्यै नारायण्यै नमो नमः। अब आखिरी में खास महत्वपूर्ण बात यह है कि पद्म पुराण के उत्तर खंड के 60वें अध्याय में दिए गए 3 श्लोकों का उच्चारण करते हुए जो गंगा जी के जल में स्नान करता है वह करोड़ जन्म के पाप से मुक्त हो जाता है। श्लोक विष्णु पादार्ध संपूते गंगे त्रिपथ गामिनी धर्म द्रवी इति विख्याते पापम में हर जानवी विष्णु पाद प्रसूतासी वैष्णवी विष्णु पूजिता त्राही मामे न सस तस्माद आजन्म मरणांतिकात श्रद्धया धर्म संपूर्णे श्रीमता रजसा चते अमृतेन महादेवी भागीरथी पुनीहिमाम। अर्थात हे गंगे, तुम विष्णु की चरणोदक होने के कारण परम पवित्र हो, तीनों लोकों में गमन करने से त्रिपथ गामिनी कहलाती हो, तुम्हारा जल धर्ममय है इसलिए तुम धर्मद्रवी के नाम से विख्यात हो। हे जाह्नवी, मेरे पाप हर लो, भगवान श्री विष्णु के चरणों से तुम्हारा प्रादुर्भाव हुआ है, तुम श्री विष्णु द्वारा सम्मानित तथा वैष्णवी हो, मुझे जन्म से लेकर मृत्यु तक के पापों से बचाओ। हे महादेवी, हे भागीरथी, तुम श्रद्धा से शोभायमान रजकणों से तथा अमृतमय जल से मुझे पवित्र करो।